दोस्तों सबसे पहले एक कटोरे में सीमेंट की पेस्ट बना लेते हैं। उसके बाद टोवेल जैसे एक कपड़े को उसमें भिगो लेना है और उस कपड़े को एक प्लास्टिक के गिलास के ऊपर इस तरह से रख देना है और उसको कुछ देर धूप में सुखाने के लिए रख देना है। दोस्तों सूखने के बाद जो कमाल चीज बनेगा वह देखने से पहले अगर आप वीडियो को लाइक कर देते हो तो आपको भी मिल सकता है रास्ते में 500 का नोट, तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो। फाइनली दोस्तों सूखने के बाद ग्लास को हटा दीजिए और उसमें एक अच्छा सा कलर लगा दीजिए और उसके बाद उसमें अच्छा सा पौधा लगा सकते